Good afternoon, everyone. On behalf of the Indian Council of World Affairs, I extend a warm welcome to you all to this online book launch and discussion event on Dr. Rakesh Kumar Meena authored book, Nepal Ka Samvidhanik Vikas, which is published by the ICWA. Dr. Meena is currently working as assistant professor at the DAV PG College, Banaras Hindu University, Varanasi, and prior to this, he was a research fellow at the ICWA. This book by Dr. Meena presents an analytical study of Nepal's constitutional and political developments in Hindi. The book chronologically details the development of constitutionalism in Nepal and provides an analysis of evolution and demise of all constitution until 2015. So, to have an informed discussion on the book, in the current political scenario of Nepal, we have today a panel of eminent experts, which include Ambassador Manjeev Singh Puri, former ambassador to Nepal, Professor S.D. Muni, Professor Emeritus, School of International Studies, Jawaharlal Nehru University, New Delhi, and Professor Vinod K. Bharadwaj, Directorate of College Education, Rajasthan. A warm welcome to all the panelists on behalf of the ICWA, and thank you all for agreeing to be a part of this program. Unfortunately, one of the panelists, Professor Shiv Bahadur Singh, would not be participating in this event on health grounds. I would also like to welcome the participants who have joined online. The program would be chaired and moderated by Ambassador Puri. With this brief introduction and welcome, may I request the chair to conduct the proceedings. Over to you, sir. Naresh, thank you very much. I deeply appreciate. Can you all hear me? Yes, sir. Yeah. Yes, sir. I deeply appreciate the interest that the ICWA is taking in Nepal. I mean, I know that ICWA has a sister relationship with the counterpart institution in Nepal. But in the last few months, the council has been particularly active since the foreign minister of Nepal visited India and the council hosted them in Sapro House. I am also very privileged that today's discussion has Professor Emeritus from JNU, Professor S.D. Muni with us, who is perhaps India's most learned expert on Nepal, having spent many years interacting with people, personalities, and the issues there. Professor Muni, hearty welcome to you, sir. I'm also delighted to see Professor Bharadwaj there. Professor Saab, a big welcome to you. Dr. Meena, about 1 year back, both Professor Muni and I participated in a very large webinar, which I think your college put together on the relations with Nepal. I think it was one of those extraordinary things which was done soon after the COVID lockdown situation began. And you did it in extraordinarily large scale, or perhaps it was just before that, but done in a very large and a big manner. And I want to therefore say that I want to welcome you. And of course, we look forward to hearing from you. But I also want to acknowledge the work that your university has done. University, of course, is one of India's premier places for studying Nepal. You also have a Nepal center. But your college itself, which you have been all involved in, yourself, your other faculty members, the leaders of your faculty. So I deeply appreciate all of it. Now I want to come straight to the point. Constitution in Nepal, I want to hear your views. I really want to hear your views because I think this is one of the most interesting aspects that we need to talk about and we need to understand. Now, I don't know who are the participants or the audience that we have today, and I'm not able to identify or see them. But I hope that it's a number of people who have an interest in constitutionality. I want to make two or three simple points to you. And this is to make the discussion a little more contemporary, a little more interesting. Recently, or rather at the end of last year, the Prime Minister of Nepal persuaded the President of Nepal to dissolve the parliament, even though there was still about 2 years plus of the time remaining. 2 months later, in February, the Supreme Court of Nepal said that this was not constitutional
and that the parliament stands reconstituted and they go back. I'm not going into the politics of what has since happened and what is going on. But I do believe that this is a very interesting turn of events, especially given the fact that a very simple answer, you know, without going into the politics, who's bought by whom, etc., was that, look, it's now necessity, 2 months gone down the road. Come on, let's go for elections. Nothing is more, let me say, democratic than going to the people, even if it means you go again. But no, we had constitutionality being given the precedence. So something very interesting. I want to hear your expert views on it. I'm not a constitutional expert. I looked at it from a political perspective and I'd really like to hear what you have to say. Now I want to make another one or two points. You know, last year has seen Nepal's politics remain in the way it always has been, i.e. topsy-turvy. Nobody is not capable of getting into an alliance with. No subject matter can be left out. The usual business of rent seeking continues. Openings to another country simply to have advantage vis-a-vis India remain the order of the day. So these generalized issues have continued to plague Nepal. They've always been there, and lockdown or no lockdown, Nepal ensured that it was not an exception to its own rule. I heard a very interesting commentary done by one of India's most senior and respected journalists during this time. And lo and behold, his very interesting take was that all of this is happening because Nepal has a convoluted constitution. And his understanding of the convoluted constitution was that it has neither a first-past-the-post system for the House of Representatives, nor does it have a pure system of only proportional representation. And because it is convoluted, it is a system which is prone to not being very stable, not very good. His basic point was not very good. I have taken it up with him. I want to say a simple point. I know we come from India, and naturally we need to say what we have got is the best. I know that we also know that in a number of countries which have pure proportional representation, things are often topsy-turvy. I don't know if many people know, but Belgium has had a history of not having governments for days on end. And I think in the current corona situation, it's some 400 days that there has been no government there, but life goes on. Israel, which has proportional representation, has, I think, the elections for the third time. And whether Mr. Netanyahu succeeds or not, unlikely that the whole thing will last. We know these particular pitfalls. But on the other hand, there are sophisticated models, Germany being one of them, a country which has seen a relative stability as a result of combining two things. Regional representation, which first past the post in a sense does very well, which also gives a certain sense of stability, but at the same time having an element of proportional representation. In Germany, it's 50%. Now, Nepal, which formulated its constitution in the early part of the year 2000, say around 2000, and no, in 2015, 16. When they went and adopted it and they took the view of two-thirds, one-third, I want to hear from you whether you think it is a situation that lends itself to greater stability in the sense of greater acceptance and representation. Remember one thing, if there had been no proportional representation, the situation in the Nepalese parliament would have been such that the Communist Party of Nepal, of course, combined Mr. Oli and Mr. Prachand, the two factions, their representation would be close to about 75%. Because of the proportional representation, and because for the proportional representation, we ended up with an agreement on first, or they ended up with an agreement on first past the post. It's a situation where things are still very much in favor of the party that is used to exist before the Supreme Court decision, saying that the two factions have not been allowed to join. But at least there is some semblance of representation. Everybody has a place. I'd particularly like to hear your views on that. Views from a constitutional perspective. Because I, for one, am firmly of the belief that this, you know, I wouldn't like to say the word improvement. Everybody is doing as well. But this is something which lends to a certain degree of inclusion.
Now, Nepal is a country where we certainly believe that inclusion is not the order of the day, because the way they treat ethnicity in the country, the way they've treated those who've been historically disadvantaged, etc. But in this sense, in this political empowerment sense, is it greater inclusion? Dr. Meena, the floor is entirely yours. थैंक यू सर. सबसे पहले आप सभी को नमस्कार मेरा, और मैं सबसे पहले विश्व मामलों की भारतीय परिषद और महानिदेशक टीसीए राघवन जी को धन्यवाद प्रेषित करना चाहूंगा, जिन्होंने इस पुस्तक को लिखने का मुझे अवसर दिया, और साथ ही परिषद के संयुक्त सचिव, उप महानिदेशक, निदेशक अनुसंधान का भी मैं आभार व्यक्त करता हूं. नेपाल के संविधानों को लेकर काफी पुस्तकें इंग्लिश में लिखी गई हैं, जिसमें एस के चतुर्वेदी की किताब है, राम कुमार दाहाल की है, और अभी प्रमोद जायसवाल की एक किताब आई, लेकिन हिंदी में इस प्रकार की पाठ्य सामग्री का अभाव है, कम है. और मेरी ये किताब हिंदी में नेपाल के संविधानों का चित्रण करने की दिशा में एक छोटा सा प्रयास है, और संविधानों के अनुसार ही इस किताब को 7 अध्यायों में बांटा गया है. पहला जो अध्याय है इस पुस्तक का, वो संविधान की सैद्धांतिक अवधारणा के साथ साथ नेपाल की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का वर्णन करता है, जहां नेपाल के जनक गोरखा नरेश पृथ्वी नारायण शाह द्वारा वर्ष 1769 में नेपाल को एकीकृत और एक आधुनिक राष्ट्र के रूप में स्थापित किया गया. इस अध्याय में उस समय की सामाजिक, आर्थिक और प्रशासनिक व्यवस्थाओं के बारे में बताया गया है. वर्ष 1780 से 1846 के मध्य नेपाल में शाही परिवार के जो आंतरिक झगड़े, असमर्थ अवयस्क नरेश जो हुए, उनके आने से शाही परिवार की पकड़ राजनीति पर थोड़ी कमजोर होने लगी. इसके फलस्वरूप वर्ष 1846 में कोर्ट पर एक दरबारी षड्यंत्र कहेंगे हम उसे, के बाद जंग बहादुर राणा नेपाल के संचालक बन गए. नरेश को एक प्रकार से शासन उन्हीं के नाम से चलता था, लेकिन वास्तविक शक्तियां जो थी वो राणाओं के पास में रही. वर्ष 1846 से 1950 तक नेपाल में निर्बाध रूप से राणाओं का शासन चलता रहा, और विधिक संहिता के रूप में भी हम देखें तो 1854 में पहली बार नेपाल में मुल्की आइन की स्थापना की गई, परंतु यह पारंपरिक और न्याय देने की एक व्यवस्था मात्र ही रही, और इसमें संविधानवाद की वो तर्ज नहीं थी. अध्याय के आगे राणाओं की आंतरिक पारिवारिक कलह और उनके पतन के बारे में भी वर्णन किया गया है इस अध्याय में. दूसरा जो अध्याय है, ये वर्ष 1948, वर्ष 1959 और वर्ष 1962 के संविधानों का चित्रण प्रस्तुत करता है. 1940 के दशक में दक्षिण एशिया में लोकतंत्र की जो बयार आई, उससे नेपाल भी अछूता नहीं रहा और उस पर भी प्रभाव पड़ा, और जनता की उठती मांगों के कारण राणाओं ने 1948 में पहला संविधान निर्मित किया. हालांकि राणाओं के मध्य इसको लेकर सहमति नहीं थी, लेकिन राणा प्रधानमंत्री पद्म शमशेर को यही उस समय उपयुक्त लगा, लेकिन बाद में आए प्रधानमंत्री मोहन शमशेर राणा ने इस संविधान को भी नकार दिया. इसके बाद 1950 में हुए जन आंदोलन ने राणाओं को सत्ता से बाहर किया और नरेश को पुनर्बहाल किया. इस अध्याय में 1951 के अंतरिम संविधान का भी आंशिक वर्णन है. नरेश त्रिभुवन के बाद नरेश महेंद्र के आने से किस प्रकार एक असर्टिव मोनार्की ने नेपाल के संविधानवाद और लोकतंत्रवाद पर प्रभुत्व जमाने की कोशिश की, इन घटनाओं का भी यहां पर वर्णन किया गया है. इस अध्याय में 1959 के संविधान का भी वर्णन है, और यह भी बताने की कोशिश की गई है कि इस संविधान के द्वारा नव निर्वाचित प्रधानमंत्री वीपी कोराला को नरेश द्वारा कैसे अपदस्थ किया गया. यह वह दौर था जब नरेश महेंद्र ने राजनीतिक दलों पर प्रतिबंध लगा दिया और शक्ति केंद्र अपने हाथों में लेने की कोशिश. अगले अध्याय में 1962 के पंचायत संविधान का वर्णन किया गया है, और साथ ही इस संविधान में हुए 1967, 1975 और 1980 में हुए संवैधानिक संशोधनों के बारे में भी बताया गया है. 1980 में हुए जनमत संग्रह का भी यहां पर विवरण है, जिसके तहत लोगों को बहुदलीय व्यवस्था और पंचायत व्यवस्था में से किसी एक को चुनना था, और दुर्भाग्यवश बहुदलीय व्यवस्था को उसमें उतने मत नहीं मिले. चौथा अध्याय 1990 के संविधान, जन आंदोलन एवं अन्य बाहरी कारणों का चित्रण प्रस्तुत करता है, जिसके फलस्वरूप 1990 के संविधान की स्थापना हुई. के अतिरिक्त माओवादी आंदोलन की मांगों और संविधान पर उसके प्रभावों का भी जिक्र यहां पर किया गया है. नरेश ज्ञानेन्द्र द्वारा 2002 में देउबा को अपदस्थ करना जैसी असंवैधानिक घटनाओं का भी अध्याय में
इस पर प्रकाश डाला गया है। पांचवा जो अध्याय इस किताब का, वो नेपाल के 1990 के संविधान के पतन के कारणों को प्रस्तुत करता है, जिसमें नरेश की महत्वाकांक्षी सोच और माओवादी आंदोलन की उग्रता प्रमुख है। इसमें नरेश द्वारा 2002 और फरवरी 2005 की घटना महत्वपूर्ण घटनाओं का जिक्र है, जिन्होंने नेपाल के संविधानवाद को एक आगे जाकर एक नया रास्ता प्रदान किया। छठा जो अध्याय है 2005 से 2015 तक के राजनीतिक घटनाक्रम की झलकियां प्रस्तुत करता है, जिसमें जन आंदोलन द्वितीय, राजतंत्र का अंत, संवैधानिक सभाओं द्वारा संविधान निर्माण की प्रक्रिया, उनकी असफलता और अंत है 2015 के संविधान का अस्तित्व में आना। इसके साथ साथ इस अध्याय में मधेश संकट और उनकी मांगों का भी वर्णन किया गया है। निष्कर्ष है इस किताब में संविधानों के उद्भव और उनके पतन और उस समय की जो तात्कालीन राजनीतिक परिस्थितियां थी उनके अनुरूप हम नेपाल के संविधानवाद को समझने का प्रयास करते हैं। नेपाल में अब तक 7 संविधान बन चुके हैं और बार बार संविधानों का निर्माण होना, जनाकांक्षा ही नहीं वरन वहां के जो शासक हैं, चाहे वो प्रधानमंत्री हो चाहे वो नरेश हो, उनका सत्ता में बने रहने की जो लालसा है, सत्ता को अपने पास रखने की जो इच्छा है, वो दिखाता है कि कैसे निरंतर वहां पर संविधानों में परिवर्तन हुआ। और नेपाल की व्यवस्था को हम राजनीतिक व्यवस्था को यदि गौर से देखें तो हमें ये महसूस होता है कि वहां पर अस्थिरता को ही, एक अनस्टेबिलिटी को ही एक स्थिरता के रूप में मान लिया गया है। और ये बार बार जो संविधानवाद, जो संविधानों में जो निरंतर परिवर्तन आते हैं, ये कभी जनाकांक्षाओं से, कभी नेताओं के आपसी सत्ता में काबिज रहने के लिए, तो ये इनका जो रिलेशंस है उसके बेस पर का संविधान में अप्स डाउन, उतार और चढ़ाव आते रहते हैं। और 2015 के संविधान के बनने से पहले और जब पहली और दूसरी संवैधानिक सभाएं बनी तो जो डिबेट्स थी वो यही थी, आनुपातिक प्रतिनिधित्व जो है कि जितने जो राज्य हैं, जो नए स्टेट बने हैं नेपाल में, उनको एक उचित प्रतिनिधित्व मिले। और इसी लिए हम देखते हैं कि थारू और मधेश जो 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 जहां पर इनकी संख्या ज्यादा है वहां इस प्रकार की बातें उठती रही और ये कोशिश रही कि वहां पर एक आनुपातिक प्रतिनिधित्व लोगों को मिले। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपनी बात को खत्म करता हूं और आप सभी को धन्यवाद देता हूं। डॉक्टर मीना, हेलो बाद में हेलो यस सर, सर कैन यू हियर मी? प्रोफेसर साहब, आई कैन हियर यू वेरी फेंटली सर, इज दैट एनी बेटर? वेल यस, स्लाइटली बेटर, दैट्स बेटर, ओके सर, आई विल ट्राई टू शाउट इन। डॉक्टर मीना, आई एम नॉट हियरिंग यू एनी मोर, हैव यू कंप्लीटेड द प्रेजेंटेशन? यस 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 सर, सॉरी वी आर हैविंग सम कनेक्टिविटी प्रॉब्लम, दैट्स व्हाई आई एम आस्किंग यू। नरेश, मे आई नाउ हैव डॉक्टर मीना, आई वुड लाइक टू मेक सम कमेंट्स जो आपने प्रेजेंटेशन की, बट आई रिजर्व द कमेंट्स फॉर द एंड। May I please invite Professor S. D. Muni to speak. We'd like to hear a little bit about him on the constitutional developments in Nepal, to take advantage of his study and knowledge of the subject. Professor Muni, the floor is yours. Well, it's. Do I have to now? Is it my turn now? Yes, sir. I suppose. Yes, sir. Okay, thank you very much, Ambassador Puri, and thanks a lot. It's really a privilege to be on panel with you.
And it's also a privilege to be on a discussion with ICWA's panel. मैं आप अंग्रेजी में बोले हैं, मीना जी हिंदी में बोले हैं, मुझे कहा हिंदी में बोलिए, तो क्या what language I must go in for? But anyway, maybe I'll mix up the two and proceed, or I would be more comfortable in English, whichever way you want me to. Sir, the choice is entirely yours. May I ask the same question from Mr. Naresh, and he sort of hinted that I should speak in English. लेकिन मैं कहता हूँ कि आप अगर हिंदी यूज़ करें तो वो भी बिल्कुल चलेगा, और आपको जो कन्वीनियंट थोड़ा सा मिक्स करिएगा, बट प्लीज गो अहेड सर. चलिए मैं कोशिश करता हूँ कि हिंदी से शुरू करूँ और फिर अंग्रेजी में बह जाऊँ, कहीं कहीं ऐसा इसी तरह का काम होगा उसमें. तो सबसे पहले तो मैंने कहा ICWA का धन्यवाद करना चाहता हूँ, और इसलिए करना चाहता हूँ, राकेश का भी धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि ये पुस्तक बड़ी सामयिक है, बहुत टाइमली है ये पुस्तक. वो इसलिए टाइमली है कि शायद राकेश ने और ICWA ने ऐसा नहीं सोचा होगा, लेकिन नेपाल की जो घटनाएं हैं उन्होंने उसको बहुत सामयिक बना दिया है. वो सारा का सारा नेपाल आज अपने संविधान में उलझ गया है, और उनको समझ में नहीं आ रहा है कि संविधान से आगे कैसे निकला जाए, क्योंकि संविधान को रेफर करते हुए प्रधानमंत्री ने एक कदम उठाया और सुप्रीम कोर्ट ने उसी संविधान को रेफर करते हुए उस कदम को हटाया वहां से. तो इस तरह से अब वो जानते नहीं है कि इसका निकास क्या है, जो परिस्थिति, राजनीतिक परिस्थिति वहां आ गई है. और मैंने सुना है बहुत सारे नेपाली विवेचक करने वाले लोगों से, और वो ये कहते हैं कि अब तो सारे संविधान की सभी विधाओं को, सभी जो प्रोविजंस हैं उसमें, उनको ध्यान से दोबारा देखना पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं हर एक में कुछ न कुछ कमी आई हुई है. बड़ी अजीब सी स्थिति है, जिसकी कल्पना शायद नेपाली नेताओं ने और संविधान बनाने वालों ने नहीं की, क्योंकि जब उन्होंने संविधान बनाया तो कहा कि ये तो बहुत बड़ा, बहुत अच्छा संविधान है, सभी तरह से परिपक्व और पूर्ण है, और उसमें किसी तरह की कमी नहीं है. तो इसीलिए ये चर्चा जो हो रही है वो काफी सामयिक भी है, काफी टाइमली है, और उसके लिए मैं लेखक और ICWA दोनों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ. राकेश ने अपनी पुस्तक में संविधान के उद्भव और विकास का बड़ा व्यापक और समग्र वर्णन किया है, मैं मानता हूँ. जैसा उन्होंने कहा है कि 1948 के बाद में 7 संविधान हो चुके हैं, और उन्होंने हरेक पे, शायद 2007 के अलावा लेकर, हरेक पे अच्छी खासी टिप्पणी की है और उसकी विवेचना भी की है. यही नहीं, उससे पहले पृथ्वी नारायण शाह के समय और राणाओं के समय में जो भी हुआ उसकी विवेचना भी उन्होंने अपने इस पुस्तक में बहुत अच्छी तरह से की है. और राणाओं और नरेश महेंद्र ने जो संविधान को विचलित किया अपने हिसाब से, अपने स्वार्थों के हिसाब से, उसका भी पुस्तक में वर्णन है. और इस तरह से जो उसके सारे पहलू हैं, पंचायत का संविधान लेकर, राणाओं का संविधान लेकर, वर्तमान संविधान लेकर, उन सब का अच्छी तरह से वर्णन पुस्तक में किया गया है. जो जब भी, और एक बड़ी कमी को पूरी करती है ये पुस्तक, क्योंकि हिंदी में ऐसा लिटरेचर है नहीं और अक्सर लिखा भी नहीं जाता है. हिंदी में अक्सर ट्रांसलेशंस होती हैं, जो पुरानी पुस्तकों को ट्रांसलेट करके रख दिया जाता है. ये एक ओरिजिनली हिंदी में लिखी गई पुस्तक है, और इसीलिए मैं लेखक को और ICWA दोनों को धन्यवाद देता हूँ. जब इस पुस्तक को आप ध्यान से पढ़ें तो जो संविधान की प्रक्रिया है उसमें 3 तरह के सवाल उभर कर आते हैं, 3 प्रखर पहलू उसके सामने आते हैं. एक ये है कि वहां पर सारी संविधान प्रक्रिया में पृथ्वी नारायण शाह से लेकर, राणाओं से लेकर और आज के जमाने तक, उसमें मूल्यों और मान्यताओं का द्वंद है. देर इज ए कॉन्फ्लिक्ट एंड स्ट्रगल बिटवीन द वैल्यूज एंड द नॉर्म्स विच यू एक्सेप्ट. देर इज ए कॉन्स्टेंट कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन देम. और दूसरा, ये संविधान की जो प्रक्रिया है ये शक्ति संघर्ष को भी बताती है. जो नेपाल में शक्ति संघर्ष हुआ है सत्ता के लिए,
उसको भी परिलक्षित करती है। और तीसरी बात जो सामने आती है वो है उसमें भारत की भूमिका, उसको राकेश ने अलग से चैप्टर में नहीं लिखा है, अच्छा होता अगर एक अलग उसका चैप्टर बनाया जाता और ये लिखा जाता कि भारत ने कहां तक संविधान की प्रक्रिया को प्रभावित किया है, और यही नहीं जो संविधान की प्रक्रिया है वो भी भारत को कहां तक ध्यान में रखकर आगे बढ़ी है, क्योंकि जो 1990 का संविधान था उसमें सबसे बड़ी एक धारणा ये थी कि जो हमारे जल संसाधन है जिसका जिसका जिक्र राकेश की पुस्तक में है, लेकिन जो जल संसाधन के जो भी एग्रीमेंट होंगे उनको दो तिहाई मतों के बिना पास संसद में किए हुए उसको नहीं माना जाएगा, और उसका सारा जो आदेश था वो भारत को देखकर बनाया गया, क्योंकि भारत ही एक ऐसा देश है जो नेपाल के जल संसाधनों को इस्तेमाल कर सकता है। तो भारत ने ही प्रभावित नहीं किया बल्कि संविधानकर्ताओं ने भी भारत को ध्यान में रखा जब भी संविधान जैसे भी बना, और 2015 में भी यही बात हुई थी। जहां तक मूल्यों और मान्यताओं का प्रश्न है, वहां दो बड़े पहलू थे, एक तरफ सामंतवादी मूल्यों और मान्यताएं और अधिनायकवादी, और दूसरी तरफ थी जनतंत्र। ये संघर्ष चलता रहा वर्तमान समय में बहुत बहुत गहराई से, और अक्सर इस संघर्ष में हम देखते हैं कि जो जनतांत्रिक मूल्य और मान्यताएं हैं वो हावी रही है संविधान बनाने की जहां तक प्रक्रिया है, लेकिन जैसे ही सामंती शक्तियों को और अधिनायकवादी शक्तियों को मौका मिला तो उन्होंने उसको विचलित करने की कोशिश की है, और संविधान में भी उसको लाके रखा हुआ है, और यही वजह है कि ये संघर्ष चलता रहा है। यहां तक ये हमको मानना चाहिए, समझना चाहिए कि नेपाल में सामंती मूल्य और मान्यताएं बहुत गहरी हैं, उनकी जड़ें बहुत गहरी हैं, और जड़ें गहरी होने के कारण जब जनतांत्रिक मूल्य हावी हुए तब भी उसमें अधिनायकवाद की प्रवृत्तियां रही है, तो जो डेमोक्रेटिक फोर्सेस वहां आए हैं उन्होंने भी ऑटोक्रेटिक काम चलाए हैं और संविधान को उस तरह से विचलित करने की कोशिश की है। अब इसी से जुड़ा हुआ है शक्ति संघर्ष का प्रश्न, और जैसा मैंने कहा कि शक्ति संघर्ष में भी सामंती और जनतांत्रिक शक्तियों का आपस में संघर्ष रहा है, वो राणाओं के अंश से लेकर या महेंद्र का जो विधान बना था उसमें स्पष्ट परिलक्षित होता है, 1990 का जो विधान बना था उसमें भी परिलक्षित होता है, और यही जनतांत्रिक शक्तियां जो है वो दलगत के रूप में भी सामने आ गई, और ये बड़ी विचित्र विडंबना है नेपाल के संविधान की कि जब सामंती शक्तियों को अलग हटाया गया जो कि वर्तमान संविधान में हुआ है और इंटरिम जो अंतरिम कॉन्स्टिट्यूशन 2007 का था उसमें भी था, उसके बावजूद भी जो सत्ता का संघर्ष है वो दलगत के आधार पर चलता रहा, सामंती शक्तियां नहीं थी लेकिन सत्ता का संघर्ष जो था वो बराबर वहां पर चलता रहा, क्योंकि उसके पीछे जो सामाजिक वर्ग है उनकी भी महत्वाकांक्षाएं हैं कि वो सत्ता में अपना हक लें, अपने अपने स्टेक्स को डालें पावर स्ट्रगल में, और इसीलिए वो भी अपने हकों के लिए अपने मूल अधिकारों के लिए आप जिद्दोजहद करते रहे हैं। और यही वजह है कि हम देखते हैं कि सत्ता संघर्ष सामंत और दलगत राजनीति से आगे बढ़कर वर्ग तक भी आ गया है, और यही कारण है कि आज जो जनजाति वर्ग है नेपाल का वो और मधेश वर्ग है नेपाल का वो इस संविधान से खुश नहीं है, महिलाएं भी खुश नहीं है काफी हद तक, और ये चाहती हैं कि उनको अच्छा असर अच्छा वक्त उसमें नहीं दिया गया है। तो ये जो शक्ति संघर्ष है ये पॉलिटिक्स से आगे जाकर मैं समझता हूं उसमें सामाजिक दायरे भी शामिल हो गए हैं, ये बात हमको ख्याल रखनी चाहिए, और जब तक कोई भी संविधान इन सामाजिक दायरों को समेटने की कोशिश नहीं करेगा, उनकी महत्वाकांक्षाओं को परिपूरक करने की कोशिश नहीं करेगा तो संविधान सफल नहीं हो पाएगा,
और यही प्रॉब्लम 2015 के संविधान में आज भी हम देखते हैं। जहां तक भारत की भूमिका है, मैं मानता हूं कि भारत की भूमिका निरंतर रही है, कॉन्स्टेंटली, चाहे कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन हो, चाहे 48 का कॉन्स्टिट्यूशन है, चाहे 51 का वो राणाओं के अंत होने वाला वो संविधान की प्रक्रिया थी, या उसके बाद में 1959 के समय में जब इलेक्शन हुए, 1962 का जो संविधान बना, 1990 का जो संविधान बना, 2007 का संविधान बना, 2015 का संविधान बना, सभी संविधानों में भारत की भूमिका सशक्त और निर्णायक रही है। सिर्फ फर्क यह था कि जो 1962 का संविधान बनाया महेंद्र ने, उसने उसमें भारत को बिल्कुल अलग थलग रखने की कोशिश की, क्योंकि जो भारत जनतांत्रिक शक्तियों को समर्थन दे रहा था उसके खिलाफ राजा महेंद्र उनको हटा देना चाहते थे। लेकिन जो भी परिवर्तन हुए हैं, अच्छा, भारत ने इस निरंतरता में जो भाग लिया है उसमें दो पहलू हमेशा उसके सामने रहे हैं। एक तो उसकी राजनीतिक प्राथमिकताएं और प्रेफरेंसेस कह दीजिए, और हमेशा से भारत ने डेमोक्रेटिक फोर्सेस को सपोर्ट किया है जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस हुआ है जनरली तौर पे। लेकिन कहीं कहीं ये हम देखते हैं कि सामंती या अधिनायकवादी शक्तियों की तरफ अनदेखी की है भारत ने, उसकी वजह उसके सामरिक हित से प्रेरित है। तो जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है इंडिया के, उनको देखते हुए भी, जैसे 2008 में इलेक्शन जो हुए और उस इलेक्शन में माओवादी जीत कर सामने आए, लेकिन भारत नहीं चाहता था कि माओवादी पूरी सत्ता में रहे, और इसीलिए जो प्रभाव उन्होंने डाला वहां की संवैधानिक प्रक्रिया पर भी और राजनीतिक प्रक्रिया पर भी, उसमें इनको अलग करने की व्यवस्था थी। अभी जो 2015 की स्थिति है संविधान की, उसमें भी आज की जो स्थिति है, भारत नहीं चाहता कि कम्युनिस्ट कंट्रीज वहां पर स्ट्रांग हो, तो इसीलिए भारत ने तुरंत जो पुनः चुनाव होने की बात ओली जी ने कही उसका समर्थन किया। तो इस तरह से उसको गौर से देखा जाना चाहिए और ये देखना चाहिए कि किस तरह से, उसके अलावा जो भारत की प्राथमिकता है उसमें जनतांत्रिक धर्म निरपेक्षता को हटाना चाहता था, इस बार भारत धर्म निरपेक्षता को हटाना चाहता था और मधेश और का समर्थन करने के लिए यूरोपियन यूनियन से भी उनकी परेशानियां थी। इसके बड़े डिटेल्स हैं जो आपकी पुस्तक की विवेचना में नहीं आ पाए हैं, क्योंकि ये बारीकियां हैं, राजनीति की बारीकियां हैं जो संविधान में घुस गई हैं और उनको अलग से लाना चाहिए था। तो मेरा मानना ये कि ये अध्ययन बहुत व्यापक होते हुए भी कुछ बारीकियां हैं जिनको पकड़ा नहीं गया ठीक ढंग से और उनको विस्तृत में लाने की कोशिश नहीं की गई है। आशा है कि अलग से जब आप लेख लिखेंगे या इसके ऊपर चर्चा होगी तो उसका जरूर वर्णन किया जाएगा। अच्छा, 2015 का जो संविधान है उसमें एम्बेसडर पुरी ने बहुत अच्छी तरह से बताया कि क्या इसमें उलझने थी। आप सभी, हम लोग सभी जानते हैं, मधेश का प्रश्न नहीं उसमें हल हुआ, उसमें जनजाति का प्रश्न हल नहीं हुआ, महिलाएं उसके लिए परेशान है, जो संघीकरण हुआ उसका नेपाल का, वो संघ भी राजनीति के आधार पर उसका उसका वर्णन हुआ, शक्ति संतुलन को देखते हुए उसका वर्णन हुआ, और उस वजह से उसकी जो मूल्यों और मान्यताएं थी उनको भी खरोचा गया, कहीं ना कहीं इंटरफियर किया गया उसके ऊपर। तो ये इस वजह से इस संविधान में भी कहीं कहीं अस्थायित्व है। लोग सभी कह रहे हैं कि पूरे संविधान को बदला जाएगा और आज जिस ढंग की बहस हो रही है उसमें ये साफ कहा जा रहा है कि हमें संविधान के सभी पहलुओं को एक बार दोबारा देखना पड़ेगा। और किस तरह से आज की जो राजनीतिक समस्या है वो एक तौर से संवैधानिक समस्या है और वो संवैधानिक समस्या हल होने का कोई आसार नहीं दिख रहा है कि उसको पूरे इलेक्शन कराए जाएं, प्रधानमंत्री ओली प्रधानमंत्री बने रहें, कोई अविश्वास का प्रस्ताव उनके ऊपर आया जाए, क्या वो अपना विश्वास मत संसद में, इसके ऊपर कोई स्पष्टीकरण संविधान में नहीं है। और इसीलिए
न केवल जनजाति और मदेश के प्रश्न उलझे हुए हैं, लेकिन जो रेगुलर रूटीन प्रोसेस है पार्लियामेंट के और संविधान के, वो भी पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है। तो नेपाल के संविधान विदों ने ये सोचना शुरू कर दिया है इस संविधान को क्या किया जाए। लेकिन मेरा मेरे मेरे को एक डर है एक कि अगर ये संविधान को पूरा उखेड़ा जाएगा, अगर इसको पूरा खोला जाएगा, तो उसमें बहुत सारी शक्तियां, जैसे सामंती शक्तियां जिनको बाहर रखा गया था, वो वापस आने की चेष्टा करेगी, और जो अधिनायकवादी शक्तियां हैं वो भी वापस आने की उसमें चेष्टा करेगी। तो कुल मिलाकर जो आज की स्थिति है उसमें नेपाल के संविधान पर बहुत सारे प्रश्न टंगे हुए हैं, उन सब के जवाब हम लोग इस वेबिनार में तो नहीं निकाल सकते हैं, लेकिन वो एक चिंता का विषय है कि किस तरह से नेपाल का संविधान अपने आप की समस्याओं का समाधान करेगा, और अगर समाधान नहीं कर पाएगा तो वहां पर राजनीतिक अस्थिरता होगी, जो नेपाल के लिए भी ठीक नहीं है और भारत के लिए भी ठीक नहीं है। धन्यवाद। प्रोफेसर मुनि, बहुत बहुत आपका धन्यवाद। मैंने आप सबसे कहा कि वी वुड बी वेरी मच बेनिफिटेड कि अगर प्रोफेसर मुनि आपकी जो किताब है उसके बारे में तो बोलें, लेकिन जो उनके अपने विजडम्स हैं ऑन कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट्स इन नेपाल, उसके बारे में भी हमें कुछ बताएं। प्रोफेसर साहब, यू एनलाइटन्ड अस विद लॉट्स। मैं सुन रहा था आपसे, एंड आई मस्ट से द फैक्ट्स विच यू मैंशन, democracy, authoritarian, autocratic kind of tendencies and secularism, ये जो आपने इतनी अच्छी तरीके से बताए, they are fascinating, very interesting and in a sense go to the crux of the issues that deal with Nepal and of course Nepal and India. आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने of course कई चीजें बोली in various things के कौन संतुष्ट नहीं है, नहीं है। मुझे कई बार ऐसे लगता है कि सर्टली बिकॉज नेपाल जिसको कहते हैं इन अ सेंस कॉन्स्टिट्यूशनली एक किस्म का नया कंट्री है, तो द बार इज सेट वेरी हाई कि सभी चीजें बहुत अच्छी होनी चाहिए। सिंपल फैक्टर जैसे आपने कहा एंड विच इज ट्रू इन नेपाल कि औरतें खुश नहीं है, अरे भाई वहां तो कम से कम 1/3 रिजर्वेशन है और कहां पर हो रहा है, अमरीका तक में तो औरतें खुश नहीं है। अब इसका कोई मतलब नहीं कि वो बेटर है या नहीं है, बट मैं जब कहता हूं कि इंस्टीट्यूशनली डिड दे मेक प्रोग्रेस, मुझे लगता है दे डिड, देयर पॉलिटिक्स वाज परहैप्स नॉट रेडी फॉर इट। कि संविधान में बहुत सारी छोटी छोटी त्रुटियां हैं विच कैन बिकम वेरी प्रॉब्लमेटिक, इसमें बिल्कुल कोई शक की बात नहीं। कई वहां नेता हैं, उन्होंने लिस्टें बनाई हुई हैं और घूमते फिरते हैं, और किसी ने मुझे एक बार कहा कि 80 से ज्यादा त्रुटियां हैं, तो वो तो पता ही है हमें कि एंड में अच्छा लिखा नहीं लिखा मुझे नहीं पता, लेकिन इसको जल्दी जल्दी बंद करो। तो 2 दिन में सारा संविधान इनफैक्ट हो गया, कोई फाइनल रीडिंग भी नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ, जिसको कहते हैं एडिटोरियल भी नहीं हो पाया उसके बारे में, बहस भी नहीं हुई। जी हाँ बिल्कुल। तो यू नो ये ड्यू डिलीजेंस तो इम्पोर्टेंट होती है, नाउ यू आर सीइंग इट इन प्रैक्टिस, नॉट अ वेरी गुड आइडिया बट दैट्स द नेचर ऑफ नेपाल। प्रोफेसर भारद्वाज, आई सी दैट यू हैव बीन एंजॉयिंग योरसेल्फ and I am sure like me you thoroughly enjoyed the presentation of Dr. Meena, but the wonderful critique and the addition to all of that that Professor S.D. Muni brought to it. Main chahunga ke aap bhi apna vyakhya rakhiye, and the floor is yours sir. Thank you sir. First of all, respected chairperson of the session, और जिन्हें हमेशा सुनने की एक इच्छा बनी रहती है, प्रोफेसर मुनि से, ICWA से जो प्रतिनिधि रिप्रेजेंटेटिव्स इसमें विराजमान जी, नरेश जी, और मेरे मित्र राकेश जी, राकेश मीणा जी जो इस पुस्तक के लेखक हैं, आप सबको मेरा अभिवादन नमस्कार। वैसे तो सर प्रोफेसर मुनि साहब के बोलने के बाद कुछ कहने को शेष नहीं रह जाता, क्योंकि नेपाल को जिस तरह मुनि साहब ने जिया है और समझा है, शायद ही कोई ऐसी शख्सियत है हिंदुस्तान में जो नेपाल पर उस तरह की एक हस्ती रखती हो, एक कहेंगे कि एक अधिकार रखती हो जो नेपाल को समझा सके। पर नेपाल को समझना भी उतना आसान नहीं है, नेपाल को इंडिया में भी अपने अपने तरीके से समझा गया और समझाया गया, पर जब भी प्रोफेसर मुनि साहब को सुना गया नेपाल पर, तो लगता था कि नेपाल का वास्तविक दृष्टिकोण यही है जो मुनि साहब कह रहे हैं और मुनि साहब कहते रहे हैं,
आज मुनि साहब ने बहुत सारी बातें जो इस प्लेटफॉर्म पर उठाई हैं नेपाल के बारे में, इंडिया के रोल को लेकर और बहुत सारी चीज़ें, तो रियली वो सब चीज़ें अपनी जगह महत्व रख रही हैं। आज मैं इस बारे में, चूंकि मुझे यह हेलो, मैं अपनी बात कहने के लिए एक छोटा सा एक प्रेजेंटेशन में मैंने तैयार किया था और मैं यहाँ अपनी बात इस रूप में रखना चाहता हूँ कि सबसे पहले डॉक्टर राकेश मीना को मैं बधाई देना चाहता हूँ कि आपने बहुत अच्छी पुस्तक पे लिखी है जिसमें आपने इतनी सारी चीज़ों को समाहित किया है और ये जो समाहित किया है अपने नेपाल में संवैधानिक विकास, और जैसा मुनि साहब ने भी कहा, मैं राकेश जी आपको इसके लिए बधाई दूंगा कि वाकई हिंदी में इस तरह का लिटरेचर अवेलेबल नहीं है। जितना भी लिखा आपने, जहाँ से भी लिखा, मुझे नेपाल पे मैं एक जब मुनि साहब को सुनता था और लावा साहब को सुनता था और मैं उसमें एक स्टूडेंट हुआ करता था, लेकिन आज 30 साल से नेपाल पर मुझे काम करते हुए हुआ, लेकिन जो चीज़ें आपकी पुस्तक से मुझे पढ़ने को मिली, मुझे उस तरह का लिटरेचर एक जगह नहीं मिला, कई जगह टुकड़ों में बटा हुआ था लेकिन एक जगह लिटरेचर नहीं आया। 1769 में जब सबसे पहले आपने पृथ्वी नारायण शाह जी की बात की, उसके बाद में आप राणाओं के शासन की बात कर रहे थे, और सबसे अच्छी चीज़ यह है जो मुझे आपकी पुस्तक पर लगी कि आपने इस पुस्तक पर जो नेपाल का संवैधानिक विकास, इसमें आपने कुल 7 अध्यायों में इस तरह इसको बड़ा सुसज्जित किया है कि देखने पर लगता था कि हम बहुत सारी चीज़ों में शायद इतना अगर हम इंटीग्रेट करें और बहुत सारी चीज़ों को सिस्टमेटिक रूप में लाएं तो भी शायद व्यवस्थाएं इस तरह की ना हो कि किस तरह 1948 से लेकर 2015 तक के संविधानों को आपने एक तरह से मूल्यांकन किया है, और बल्कि मैं कहूं कि इनको 3 पार्ट में बांटूं कि वर्ष 1769 से 1947 तक की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का जो आप वर्णन कर रहे थे, जिस तरह उतार चढ़ावों का आपने दिखाया है वो बड़ा सराहनीय है, वर्ष 1948 से लेकर 2015 तक के संविधानों का आपने पुनरावलोकन किया है, वर्ष 1990 के संविधान का तार्किक मूल्यांकन आप कर रहे थे कि वहाँ कहाँ कमियाँ रह गई, वो संविधान में कहाँ कहाँ गैप्स आए, और वर्ष 2015 के संविधान का आप आवश्यकता पर विवेचन कर पाए, और इसकी भी आपने कुछ चीज़ों को उजागर किया और एक नए नेपाल के राह पर आपने बात की, आप इसके लिए बधाई के पात्र हैं। मैं यहाँ एक बात ये कहना चाहता था कि ये जो हम जिस तरह की व्यवस्थाएं हम कर रहे हैं, इस पुस्तक में नेपाल के 7 संविधानों की बात की जिसमें आपने 2 अंतरिम संविधानों को भी सम्मिलित किया है, और नेपाल की सत्ता में विभिन्न कालक्रमों में आए उतार चढ़ावों एवं वहाँ 1769 से लेकर 2015 तक घटित राजनीतिक घटनाक्रमों के बारे में भी पुस्तक में उचित विवेचन आपने किया है। आपने इसमें बहुत सारी जगह जब आपने विश्लेषण किया तो आपने कहीं ना कहीं इस बात को उद्धृत किया है कि अपरिपक्व राजनीतिक सोच एवं सत्ता लालसा, जो अभी मुनि साहब ने भी अपनी बात में इस बात को कहा कि जिस तरह के उनके वेलफेयर इंटेंशंस रहे रूलर्स के और किंग्स के, उसके कारण भी नेपाल को बहुत सारी इस तरह की बहुत घटनाक्रमों से गुजरना पड़ा, तो ये कि इमेच्योर जो पॉलिटिकल अप्रोच रही नेपाल की पहले से लेकर और 2015 में 2005 से लेकर 2015 तक का जो घटनाक्रम चला उसने इस बात को प्रूव किया, क्योंकि काफ़ी समय तक मुझे नेपाल में रहने का अवसर मिला, मैं नेपाल में कई महीनों महीनों जाकर वहाँ रहा, बहुत सारी चीज़ों को ऑब्जर्वेशन बेस हम काम कर रहे थे, लेटेस्ट में भी प्रोफेसर बराल साहब के साथ जब एक बॉर्डर स्टडी टास्क फोर्स बना, टास्क ग्रुप बना था, उसमें भी मुझे उसमें उस ग्रुप का मेंबर होने का अवसर मिला, काफ़ी सारी चीज़ें, तो वहाँ के कुछ ऑब्जर्वेशंस भी जुड़े हुए हैं जो संभवतः संविधान पे सीधे असर न डाले लेकिन कहीं ना कहीं वो संविधान पे प्रभाव डाल पाए, और मुनि साहब भी इस बात को कह रहे थे कि कई सारी अप्रोच जैसे इंडियन फैक्टर है, इंडियन नेपाली कॉन्स्टिट्यूशन पर किस तरह इफेक्टेड रहा, पर मैं कुछ चीज़ें और कहना चाहता हूँ, बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ ज्योग्राफी, कुछ चीज़ें ज्योग्राफिकल फैक्टर भी इस पर हावी रहे। नेपाल पर्वत पहाड़ और मैदान में विभक्त देश है जिसमें से मैदानी भाग केवल 23% है, हम तराई की बात करें केवल 23% है, 77% पार्ट वो पहाड़ और पर्वत का क्षेत्र है, जनसंख्या की दृष्टि से तराई 50% से ज़्यादा जनसंख्या रखे हुए है और बाकी का 50% उन 77% भाग में बैठा हुआ है, लेकिन 77% जो मानसिकता है, जो पहाड़ और पर्वत की मानसिकता है, वो तराई को एक तरह से अनदेखा करती है और आगे अपने अपने हिसाब से वहाँ की राजनीतिक व्यवस्था को स्वरूप देने की कोशिश करती है। नेपाल का यह भौगोलिक स्वरूप जिनकी अभी मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ जन आंदोलनों का विस्तृत स्वरूप न ले पाने और राजशाहियों द्वारा आसानी से दबा दिए जाने में महत्वपूर्ण रहा है, क्योंकि इसमें अगर हम नेपाल की स्ट्रक्चर देखते हैं तो छोटी सी पट्टी हमें नीचे दिखती है जो इंडिया के एडजॉइनिंग चल रही है, भारत से मिली हुई है,
और शायद संभवतः भारतीय मूल के लोगों का यहाँ पर ज्यादा अधिवास और आधिपत्य होने के कारण से ये मानसिकता नेपाल के बाकी क्षेत्रों में पहाड़ और पर्वतों में आ जाती है कि वहां पर भारतीय हैं और भारतीयों के प्रति जिस तरह का एक मानसिक चित्रण जो माओवादियों और कम्युनिस्टों के मन में बैठा हुआ है, जिस तरह की हेटेडनेस ये लोगों ने क्रिएट की अगेंस्ट इंडियंस एंड अगेंस्ट इंडिया, इसके कारण भी बहुत सारी नुकसान नेपाल को भुगतने पड़े हैं। और ये जो लेटेस्ट 2015 का संविधान है ये भी कहीं ना कहीं उस छाया से बाहर नहीं निकला जिसमें माओवादी और कम्युनिस्टों का बोलबाला रहा। कांग्रेस, नेपाली कांग्रेस किसी भी तरह से इसमें अपना प्रभाव नहीं रख सकी। यहाँ पर जन आंदोलनों में जान की कमी की अगर हम बात करें कि हम कि उनमें जान क्यों नहीं आई, पिछले कई संविधानों की बात की है, भाई राकेश जी ने भी अपनी बात में कही है, लेकिन कुछ ऑब्जर्वेशन ये आते हैं कि नेपाल में जिस तरह की गरीबी की बात करें, हम आंकड़ों को छोड़ दें, आज हम अगर हम साउथ एशिया में और हम अगर वर्ल्ड लेवल पर अगर हम बिलो पॉवर्टी लाइन का आंकड़े देखते हैं तो नेपाल की स्थिति भारत से बेहतर दिखाई जा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं आंकड़ों का खेल अगर हम छोड़ दें तो नेपाल की स्थिति गरीबी के मामले में, चाहे वो वहाँ के अगर रिमोट एरिया हो और चाहे वो वहाँ के हम अर्बन एरियाज में बात करें, गरीबी की स्थिति बदतर है, बेरोजगारी है, अशिक्षा है, पिछड़ापन है, संसाधन अभाव है, रूढ़िवादी सामाजिक व्यवस्थाएं हैं, राजा के प्रति जनभावना जब राजाशाही शासन रहा और ये जो इनसे जो लेटेस्ट जो किंग 2001 के बाद में जो घटना हुई उससे पहले जो किंग रहे ज्ञानेंद्र जी और उनके प्रति जो भावना थी वहाँ कहीं ना कहीं ये जनभावना राजा के प्रति इस तरह की रही कि वो जन आंदोलन के रूप में कभी भी उभर ही नहीं पाए और सक्षम वर्ग का देश से पलायन, जो भी वहाँ पर इस तरह का वर्ग था जो सक्षम था वो इंडिया में कहीं ना कहीं अपनी जड़ें रखे हुए था और वो कहीं ना कहीं एक एस्केपिंग मोड पे रहता था। नेपाल में प्रजातंत्र की मांग और 2005 का जन आंदोलन यदि हम एक दृष्टि में देख लें तो कहीं ना कहीं नेपाल की माओवादी राजनीतिक धारा का प्रबल सशस्त्र आंदोलन एवं अन्य राष्ट्रीय एवं क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का मजबूरन सहभागिता की बात यहाँ पर की गई है, क्योंकि वो प्रभाव केवल माओवादियों का था, कम्युनिस्टों का था, माओवादियों की जनता में बलात् पैठ की बात की गई है, जिस समय हम लोग भी थे जब वहाँ पर तराई में आंदोलन चल रहे थे, और बल्कि एक तरह से फियर था कि एक आइडेंटिटी के रूप में यदि हम इंडियंस के रूप में आइडेंटिफाई होते हैं और लगता है कि हम यहाँ कुछ काम कर रहे हैं तो कोई भी दुर्घटना हो सकती थी। तो माओवादी ऐसा नहीं है कि जनता में उनकी बहुत ज़्यादा पैठ हो गई थी शुरुआत में, लेकिन उन्होंने जिस तरह बलात् पैठ की, बहुत सारे केसेज ऐसे जिनका वर्णन शायद इस प्लेटफॉर्म पर नहीं होगा, उस तरह की घटनाएं भी हुई जो माओवादियों द्वारा की गई। भारत वर्ष 2001 में राजशाही नरसंहार से आंध्र के मस्तिष्क पटल में राजा के प्रति उपजा क्रोध एवं असंतोष, माओवादियों द्वारा नेपाली युवाओं को सफलतापूर्वक भारत के प्रति नफरत पूर्ण भावना से उत्प्रोत कर देना जिससे भारत द्वारा राज सहायता कमजोर हो जाए, तो वरना कहने ये कहीं ना कहीं दिमाग था कि इंडिया जो है इस संवैधानिक प्रक्रिया में अपना, उन्होंने किसी तरह से इंडिया का इंटरवेंशन रोका जाए और फिर उस आंदोलन को चलाया जाए। इसके पीछे कुछ और कारण भी रहे हैं, भारत विरोधी जनमत तैयार कर माओवादियों की राज पर नजर, शासन पर नजर, माओवादियों को चीन का प्रत्यक्ष सहयोग एवं विश्वास, भारतीय अलगाववादी समूहों का माओवादियों को सहयोग, स्पेशली नक्सलाइट्स जो जिस तरह नेक्सस में आए और उन्होंने जिस तरह सपोर्ट किया वो भी एक अनोखी घटना थी, जिस समय माओवादियों का आंदोलन नेपाल में था उस समय नक्सलाइट मूवमेंट्स भी तराई क्षेत्र में, स्पेशली जब हम ये सिलीगुड़ी और इन इलाकों में काम कर रहे थे हम बहुत ज़्यादा डोमिनेंट हुए। तराई क्षेत्र में आतंक जैसी स्थिति से भारतीय समुदाय को नेपाल से अलग कर देना, केवल तराई में पहाड़ी समुदाय का आंदोलन को पूर्ण सहयोग होने से जबरदस्त राजनीतिक दबाव बनाना, जैसी जो घटनाएं हुई उनसे हमने एक घटना के रूप में एक दबाव के रूप में इस जो संवैधानिक प्रक्रिया थी वो जारी थी। प्रजातंत्र के नाम पर नेपाल का बड़बोलापन क्यों हुआ, क्योंकि नेपाल का उस समय 2005 और जो बड़बोलापन था वो केवल माओवादियों का था और माओवादी केवल किसी और वजह से नहीं बोल रहे थे, उनको कुछ पावर मिली हुई थी, उनको कुछ ना कुछ बैकिंग मिल रही थी और डेफिनेटली वो बैकिंग जो थी वो एंटी इंडियन आइडियोलॉजी के साथ जुड़ी हुई थी। चीन की तरफ से माओवादियों को उकसाना, चीन का जन आंदोलन को प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष समर्थन देना, चीन का आंदोलनकारियों के लिए शरणगाह बन जाना, चीन द्वारा नेपाल में उपजी भारत विरोधी मुहिम को अपने पक्ष में बनाना, भारतीय शक्ति को नेपाल के माध्यम से प्रतिरोध करना और नेपाल में भारतीय प्रभाव को समाप्त करने की चेष्टा जो नेपाल चीन की थी वो माओवादियों की माध्यम से पूरी हो रही थी, अपार नेपाली समूह पर माओवादियों को प्रभाव हो जाना और यानी संभावित सत्ता माओवादियों के पक्ष में प्रतीत होना, ये 2005 के मूवमेंट से ही तय हो गया था कि पावर में अब कौन आएंगे, भारत चाहे ना चाहे, भारत के चाहने से कुछ नहीं हुआ और अल्टीमेटली वही हुआ। मैं यहाँ पर एक चीज़ कोट करना चाहूँगा, हमने जब ये 2005 की घटनाएं हुई उसके बाद में मेरे साथ कुछ रिसर्च भी हुआ और मैं खुद भी कुछ इस तरह के प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा था जिसमें नेपाल में संघवाद,
संभावनाएं एवं चुनौतियों पर हम लोग काम कर रहे थे, और हमारा जो रिपोर्ट नेपाल में जब ये संघात्मक व्यवस्था लागू हुई उससे पहले हमारी रिपोर्ट सबमिट भी हुई, और हमारे एप्रिहेंशंस वही थे जो बाद में निकल कर आए कि नेपाल में क्या क्या समस्याएं आ सकती हैं। इस तरह की जो घटनाएं नेपाल में घट रही थी वो कहीं ना कहीं जो राकेश जी ने तक में भी 2015 के संविधान का जब पुनरावलोकन किया है, रिव्यू किया है, उन्होंने कुछ चीज़ों को लिखा है, लेकिन मैं प्रोफेसर मुनी साहब की बात से थोड़ा सा सहमति, हालांकि मैं उनकी उनके स्तर पर नहीं हूँ, फिर भी एक अध्येता होने के नाते, एक विद्यार्थी होने के नाते मैं ये बात कहना चाहूँगा कि कुछ चीज़ें संभवतः और ऐड की जा सकती हैं आगामी संस्करण यदि कुछ आगे। तो नेपाल में संघात्मक ढांचा और पक्ष विपक्ष यदि देखा जाए तो नेपाल में संघ निर्माण के लिए लंबी मैराथन चली, इन्होंने काफ़ी लंबा प्रयास हुआ, इतने साल लगा दिए, फिर जल्दबाजी में इसको संविधान को लागू कर दिया, और फिर जो बाद में जो हुआ ये पहले से संभावित था कि ऐसा होगा, इसलिए कोई नई बात नहीं थी। इसमें नेपाल में संघ निर्माण के लिए लंबी मैराथन का चलना और माओवादी का प्रभावी निर्णयकारी शक्ति हो जाना, ये बहुत बड़ा एक रोल प्ले हुआ, जो आज वहाँ पर नेपाल में जो एक अस्थिरता आ रही है, राजनीतिक अस्थिरता है, उसकी नींव कहीं ना कहीं ये इस संविधान को 2015 के संविधान को बनाते समय रख चुके थे, और ये सब तय हो चुका था कि ये घटनाक्रम नेपाल में कभी भी हो सकता है। संघ निर्माण में तराई क्षेत्र भले ही 23% भाग हो, पर आज के हित को अनदेखा किया गया, और वही अनदेखा करना आज नेपाल को भारी पड़ रहा है। एक और बात मैं कहना चाहूंगा, जिसमें ये नेपाल में संघात्मक व्यवस्था के लिए संविधान की प्रक्रिया चल रही थी, उस बीच में काफी समय तक प्रवास का मुझे अवसर मिला, और मैं वहाँ पर कभी काफ़ी सारे मेरे जो हमारे वहाँ पर नेपाल में वरिष्ठ प्रोफेसर्स हैं और काफ़ी सारे लोग हैं आइडियोलॉजी से रिलेटेड है, उनसे हमारा डिस्कशन भी हुआ। कहीं ना कहीं एक बात जो दिमाग में आ रही थी कि जिस तरह के हम स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं नेपाल में ये ठीक नहीं है। दूसरी बात यह है कि हम केवल जल्दबाजी जो कर रहे हैं, हमने नेपाल के संविधान को बनाते समय और संघात्मक व्यवस्था को क्रिएट करते समय कहीं नेपाल में इतनी जल्दबाजी थी कि कोई भी मॉडल, वो ऐसा लग रहा था कि हम किसी भी मॉडल को वर्ल्ड को उठाएं और उसमें नेपाल में इम्पोज कर देंगे, जबकि नेपाल की अपनी सीमाएं हैं। नेपाल में इसमें जब एक बार फोर्ड फाउंडेशन की तरफ से 2012 में नेपाल स्टडी सेंटर द्वारा एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस कराई गई थी नेपाल में संघवाद चुनौतियों को लेकर, जब बात की गई थी 2012 में ये कॉन्फ्रेंस हो रही थी, जिसमें साउथ एशियन कंट्रीज से एक एक कंट्री से एक एक व्यक्ति को बुलाया गया, और उसमें मुझे भी एक अवसर मिला, और वहाँ जब बात की गई तो मैंने एक चर्चा उस समय की थी कि नेपाल संघात्मक व्यवस्था के लिए जितनी जल्दबाजी कर रहा है इसके दूरगामी दुष्परिणाम नेपाल को भुगतने पड़ सकते हैं, विशेष करके भारत के मॉडल को कॉपी करते समय भारत की अपनी जो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि रही है वो नेपाल की नहीं है। तो कम से कम भारत के मॉडल को कॉपी करते समय आज भारत में कई सारी समस्याएं आई, राजनीतिक घटनाक्रम यहाँ भी उठापटक वाले रहे हैं, परंतु वो स्थितियां भारत में नहीं आई जो नेपाल में बहुत थोड़े समय में आ गई और ये अवश्यंभावी आनी थी। तो जिस तरह मॉडल्स को कॉपी करना बिना उनकी स्टडी किए संघात्मक व्यवस्था को लागू कर देना, उसमें भी पहाड़ी मानसिकता को ज्यादा हावी कर देना, ये कहीं ना कहीं घातक नेपाल को सिद्ध हुआ। नेपाली पृष्ठभूमि को दरकिनार कर केवल विदेशी मॉडल्स को अपनाने की होड़ रखना नेपाल के लिए एक घातक है, यानी एक विवादित ढांचा तैयार कर जल्दबाजी में लागू संविधान नेपाल में गले की फांस बन गया। यहाँ पर अगर हम देखें, माना कि नेपाल का विकास प्रदेशों में विभाजन, नेपाल में पहले जो इसका डेवलपमेंट रीजन में डिवीजन था, पांच जो डेवलपमेंट रीजन थे उनकी यदि हम बात करें, ये पांच डेवलपमेंट रीजन की हम यहाँ बात कर रहे हैं, इसका एक ड्रॉबैक था उस समय भी लगता था कि आपने डिवीजन को वर्टिकल कर दिया है, जिसमें हर डिवीजन में आपने पर्वत पठार और पर्वत ले लिया है, प्रशासनिक दृष्टि से शायद ये विभाजन ठीक नहीं है, आपने एक संतुलित विभाजन किया वहां तक ठीक है। तो इस व्यवस्था को यदि बदलना था तो समझ में आता है कि विकास प्रदेशों का विभाजन भौगोलिक दृष्टि से तार्किक था, परंतु प्रशासनिक दृष्टि से असुविधाप्रद भी था, क्योंकि तीनों पारिस्थितिक प्रदेशों पर्वत पहाड़ और मैदान को लंबवत विभाजन कर प्रत्येक विकास प्रदेश में सम्मिलित कर लेना ना तो प्रशासनिक सहजता थी और ना ही व्यावहारिक सुगमता थी। तो ठीक है, आप इस बेस पर कोई स्ट्रक्चर क्रिएट ना करते, लेकिन नेपाल में तो ऑलरेडी 14 जोन्स बैठे हुए थे, इन डिविजन्स के अंदर 14 जोन जो बना रखे थे, वो जोन अपने आप में आपकी यूनिट बनते तो शायद इतना विवाद आपका क्रिएट नहीं होता, क्योंकि उसमें ऑलरेडी आपकी तराई जो है वो जोन्स की यूनिट बैठे हुए थे। एक छोटा सा मैप में इसके बाद नए संघ निर्माण में तराई की अनदेखी नए नेपाल के लिए महंगा सौदा साबित होगा, ये हो रहा है और आगे भी होगा जब तक इस पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। यहाँ पर ये 14 डिविजन्स जो दिखाए गए इसमें अगर हम देखें तो तराई को इसमें एक प्रतिनिधित्व मिल रहा था, हालांकि सुदूर पश्चिम फार वेस्टर्न डेवलपमेंट रीजन वाला जो डिवीजन था, जो महाकाली और सेती थे, उसमें चूंकि पर्वतीय प्रदेश ज्यादा नहीं था तो वहाँ पहाड़ और तराई रह गए थे, बाकी सब में अगर हम देखें तो तराई कहीं ना कहीं तराई और पहाड़ का कॉम्बिनेशन चल रहा था। इसी तरह अगर हम पूर्वी प्रदेश में चले जाएं तो वहाँ पर्वत पठार
और वो पर्वत पहाड़ और तराई को लिया गया, लेकिन वो छोटे छोटे डिविजन बनाए गए थे, छोटे छोटे जोन बनाए गए थे जो शायद प्रशासनिक दृष्टि से सुगम हो सकते थे। ये संविधान की खामियां अभी जो संघात्मक व्यवस्था जो बनाई है उसमें खुद क्रिएट की गई है। जल्दबाजी में नेपाल के 6 प्रदेशों, नेपाल में 6 संघीय प्रदेश बना दिए गए और 6 हमने ये प्रोविंसेस की बात की, और जब प्रेशर आया और जब तराई से प्रेशर क्रिएट हुआ तो हम 7 के 7 प्रोविंसेस के मॉडल पर चले गए। यानी हम इतनी जल्दी हम तैयार हो गए और इतनी जल्दी हमने मान लिया कि हमारे संघात्मक व्यवस्था के मॉडल में कहीं ना कहीं खामी रह गई और हमने 7 प्रोविंशियल मॉडल पर चले गए। क्या ये 7 प्रोविंशियल मॉडल नेपाल में स्थिरता दे पाएगा? क्या नेपाल में वर्तमान संवैधानिक जो व्यवस्था है वो नेपाल में स्थिरता दे पाएगी? शायद ये जो मैं प्रश्न करने वाला था, ये इनके प्रश्नों के उत्तर पहले ही प्रोफेसर मुनि साहब दे चुके हैं। नेपाल में जिस तरह की संवैधानिक एक अराजकता की स्थिति आ गई है, एक उठापटक की स्थिति आ गई है, वो नेपाल ही नहीं, नेपाल के साथ साथ भारत के लिए भी घातक है। अगर हम व्यवस्था सुरक्षा की दृष्टि से देखें तो ये नेपाल की अस्थिरता भारत के लिए एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि इसमें चीन का किसी तरह से प्रभावकारी हो जाना और चीन का एक तरह से यदि ज़्यादा इंटरवेंशन बढ़ता है तो कहीं ना कहीं भारत के लिए एक नई चुनौती ना खड़ी कर दे, ये भी एक समस्या है। हमें पुस्तक से, और मैं सार रूप में लास्ट स्लाइड में अपनी बात कहना चाहता हूँ कि शोधार्थी द्वारा अभिग्रहित सभी 6 परिकल्पनाएं, इन्होंने 6 परिकल्पनाएं ली और बहुत अच्छा लगा कि किसी शोध में किसी शोधार्थी द्वारा ऐसी परिकल्पनाएं अभिग्रहित कर लेना, ऐसी हाइपोथेसिस पॉस्टुलेट कर लेना, कंसीव कर लेना, जो 6 की 6 बाद में सिद्ध पा जाए, सिद्ध हो जाए, सार्थक पा जाए, ये बड़ी उपलब्धि है राकेश जी, इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई। शोधार्थी द्वारा नेपाल में संविधान की प्रक्रियाओं का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य से लेकर वर्तमान तक का वर्णन एक अनोखा लेखन है जिसमें कोई अवकाश, कोई गैप नहीं है, अतः इसके लिए लेखक डॉक्टर राकेश पाल मीणा के बधाई की पात्र हैं। नेपाल के संबंध में इनका विवेचन एवं वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अद्यतन संविधान के प्रति आशंकाएं उचित हैं। इन्होंने जो भी डाउट्स जो उसमें लिए हैं ये वाकई में सही है कि जब तक हम नेपाल में एक संतुलित संविधान की बात नहीं होगी वो कभी स्वीकार नहीं होगा और कभी वहां पर स्थिरता नहीं आएगी। प्लस जो पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट्स जो वहां पर है, ईगरनेस जो आ गई है विद इन माओवादी भी जो आ गई है, वो नेपाल के लिए घातक है और शायद जब तक उसका सुलटारा नहीं होता है तब तक नेपाल में स्थिरता आ जाना, क्योंकि तो नेपाली कांग्रेस अब नेपथ्य में चली गई है, नेपाली कांग्रेस अब उतना प्रभाव नहीं रखे हुए है। ये सब चीजें जो पुस्तक से निकल कर आई हैं सराहनीय है, इसके लिए लेखक को ICWA को बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत आभार कि मुझे इस प्लेटफॉर्म पर आने का और अपनी बात कहने का अवसर मिला। धन्यवाद। प्रोफेसर भारद्वाज बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे जैसा जिसको एक अवसर मिला नेपाल जाने का ओनली 2017 में, दिस हैज बीन एन एजुकेटिव प्रेजेंटेशन ऑन योर पार्ट, थैंक यू वेरी मच। बट आई डू थिंक वी नीड टू हैव अ होल सेशन ऑन योर प्रेजेंटेशन। उसका कारण मैं आपको ये बताता हूँ, आपने बहुत कुछ कहा लेकिन कहीं अगर आप मुझे अलाउ करें तो नेपाल बदल गया और शायद हम नहीं समझे, वो भी शायद नहीं समझे कि भारत बदल गया या बदल रहा है। ये चीजें ऐसी नहीं है कि फिक्स्ड हैं, जैसे आपने कहा इट इज ट्रू कि लोग मॉडल्स बाहर से लाते हैं, भारत में मॉडल्स कहां से आए हैं, बाहर से ही आए हैं, इसमें क्या बड़ी बात है, मॉडल्स तो ऐसे ही होते हैं, आदान प्रदान से होते हैं। लेकिन एक सबसे बड़ी चीज जो हम लोग इंडिया में नहीं समझते कि 1990 के बाद नेपाल में ग्लोबलाइजेशन का बहुत जबरदस्त असर पड़ा है, वो रोड्स, बिल्डिंग्स, कार्स का साइज इस चीजों में नहीं पड़ा लेकिन मानसिकता में पड़ा है। और इसमें हमारी मानसिकता जो है उसके उसमें ग्लोबलाइजेशन का एक स्लाइटली डिफरेंट फैसेट है, द साइज ऑफ द बिल्डिंग, द विड्थ ऑफ द रोड, द शाइनीनेस ऑफ द आउटसाइड, इज आर डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स। आई थिंक वी नीड टू हैव अ लॉट ऑफ डिस्कशंस, क्योंकि मैं मानता हूं कि जितने भी हमारे कंट्रीज हैं, नेबरहुड छोड़िएगा सारे भूगोल में, नेपाल शायद प्राथमिकता के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके कारण ऐतिहासिक हैं, सोसाइटल हैं, आई थिंक जियोपॉलिटिकल एंड स्ट्रेटेजिक भी। बट थैंक यू सो मच प्रोफेसर भारद्वाज, आई एम वेरी हैप्पी टू हियर व्हाट यू सेड। डॉक्टर मीना, आप चाहेंगे कि कुछ कहें या सिर्फ आपने ये सारा इंटरनलाइज कर दिया और अब वॉल्यूम 2 आने वाला है इसके बाद? बहुत सारी सर, इसमें जो किताब में जो कुछ गैप्स रहे हैं, मैं चाहूंगा कि खासतौर से 2005 के बाद उतना इसमें मैंने ज्यादा एनालिसिस नहीं किया है, चीजों का बहुत फास्ट कर लिया मैंने। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली फर्स्ट क्यों फेल हुई, सेकंड में क्या हुआ, क्या रीजंस थे,
माओवादियों के साथ और ये क्या रिलेशन बन रहे थे इस स्टेट रिस्ट्रक्चर करने का, तो ये जो डिमांड थी जो 2015 में शामिल की गई है, ये उसी समय से पिछले दशक से ही बात चल रही थी कि राज्यों का जो गठन है वो किस प्रकार से होगा। और इससे जो शुरू से हम जानते हैं कि नेपाल सेंट्रलाइज्ड रहा है और पावर सेंटर में रखने की, काठमांडू बेस्ड पॉलिटिक्स रखने की वहां हमेशा से कवायद रही है, तो नहीं चाहते थे कि राज्य उस प्रकार से शक्तिशाली हो जैसे भारत में हुए हैं। तो ये इस डिबेट को मैं और थोड़ा गहराई से लिखता, वो मेरा थोड़ा एक गैप उसमें बुक में रह गया है, शामिल करना चाहिए। डॉक्टर मीना, गैप नहीं, ये तो आपने रखा है कि आप वॉल्यूम टू आएगी। देखिए, मेरा बहुत मानना ये है कि नेपाल इन अ वेरी इंटरेस्टिंग सेंस हमारी सूझ से उतर रहा है, एंड वी आर टेंडिंग एक्चुअली, जैसे वहां पर ज्यादा हमारे साथ प्रॉब्लम्स आती हैं, एक सोल्यूशन कई लोगों के मन में आता है कि इसको छोड़ो आगे चलो, लेकिन ये मेरा ख्याल सबसे ज्यादा डेंजरस सिचुएशन। और मैं चाहूंगा कि आप जैसे जितने भी वैज्ञानिक हैं, जो लोग समझते हैं, जो इसको स्टडी करते हैं, आप इसमें एंगेज रहिएगा ताकि दुनिया भी एंगेज रहे, हमारी पॉपुलेशन रहे और हमारे नेता भी इसके साथ एंगेज रहे। इसलिए इन अ सेंस देयर इज अ सिल्वर लाइनिंग टू इवन द डार्क क्लाउड। एक्सलेंट नरेश, आर देयर एनी क्वेश्चंस? इफ दे आरंट, आई विल एंड दिस डिस्कशन सिंपली बिकॉज इट इज एंडिंग इन अ वेरी नाइस हेवी एंड अ डेंस मैनर। वी हैव एडेड अ लॉट इन टर्म्स ऑफ प्रेजेंटेशन फ्रॉम प्रोफेसर मुनि एज ऑलवेज एक्सपेक्टेड, प्रोफेसर भारद्वाज एक्सट्रीमली वंडरफुल, एंड आई होप डॉक्टर मीना सेड ही हैज लर्नड, आई हैव लर्नड अ लॉट, एंड यू एज द रेजिडेंट रिपोजिटरी ऑफ नेपाल, I would urge you to think about doing something else that can bring us all together with different perspectives and talk about what we can and what we can do on it. So Naresh, are there any questions from the audience? There are no queries from the audience, sir, but I have one query. Sir, you are the boss. Please go ahead. Sir, with regard to the citizenship issue of the Madheshis, a very brief question. What are their major demands? And how the present constitution failed to address the demands of Madheshis with respect to citizenship, sir. Dr. Meena. Yes, sir. इसपे कुछ थोड़ा अध्ययन किया है? हाँ, इसमें सर जहां तक मुझे याद आ रहा है, चार या पांच डिमांड थी मधेशीज की, जिसमें प्रतिनिधित्व को लेकर थी, नागरिकता को लेकर और भाषा को लेकर। और नागरिकता में जो था वो ये था कि यदि कोई नेपाली पुरुष जो है, मतलब उसमें विदेशी लिखा गया, विदेशी महिला से विवाह करता है, तो उसकी जो संतान होंगी या बच्चे जो होंगे उनको जो नागरिकता है या उसको नागरिकता है, उस 10 या 15 साल तक एक अस्थायी रूप से दी जाएगी, उसके बाद उसके जो उच्च पदों पर वो लोग नहीं जा सकते हैं। तो इस प्रकार के कुछ डिमांड थी और भाषा को लेकर थी कि नेपाली भाषा के अलावा, शुरू में था कि नेपाली भाषा ही रहेगी, लेकिन बाद में ये कहा गया कि जो प्रांतीय स्तर पर जो भाषाएं लैंग्वेज हैं उनको भी हम यूज उपयोग उसका किया जाएगा। हालांकि मार्च 2016 में जहां तक मुझे याद है कि गवर्नमेंट एक अमेंडमेंट लाई थी, लेकिन वो फुलफिल नहीं हुआ था। डॉक्टर मीना, आप बहुत दुरुस्त कह रहे हैं। देखिएगा, बहुत सारे पेचीदे हैं। हम लोग मोटा मोटा ये मानते हैं कि इन अ सेंस वो लोग अपने लोगों को तो डिस्टेंस करते ही हैं, इसमें साथ साथ इंडिया को डिस्टेंस करते हैं, हम लोग मानते हैं। आगे ये सब डिस्कशन हम करते रहे, मैं आपको एक बहुत छोटा सा एक बड़ा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट सुनाता हूँ। हम तो हमेशा बात करते हैं भारतीय मूल के लोगों की। एक बहुत इंटरेस्टिंग केस नेपाल में हुआ 2017-18, बहुत साल, एक दो साल चलता रहा। एक बहुत ही ब्राइट यंग बॉय, बॉर्न ऑफ अ नेपाली मदर एंड अ फिलिपिनो फादर, उनके संविधान में, ये जो संविधान जिसकी आप बात कर रहे हैं, उस लड़के को पासपोर्ट नहीं मिल सकता। उसको स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल गई, उसके जीमैट, ये जीआरई रिजल्ट्स इतने बढ़िया थे, सैट रिजल्ट इतने बढ़िया थे, उसको सब एडमिशन मिल गई। फिलिपिनो जो है उनके अपने कुछ रूल हैं कि वो इस किस्म का जो बच्चा है बाहर पैदा हुआ वगैरह उसको रिकॉग्नाइज नहीं करते, कहीं और पता नहीं क्या थे बेचारे के रूल। उसको ना फिलिपिनो पासपोर्ट मिल पाया ना नेपाली।
वो सिर्फ या नेपाल में या भारत में, वो भी क्योंकि छुपी छुपी क्रॉस कर पाता, वहां पर आ सकता था, कहीं और नहीं। अब मुझे पता नहीं हुआ क्या बच्चे का, क्या नहीं हुआ, लेकिन सब लोग, मैंने भी उनके प्रधानमंत्री को कहा, यार भाई साहब इतना बढ़िया नेपाली आपको मिला जिसको सीधी एडमिशन स्टैनफोर्ड में हो रही है, आप उसके लिए कोई ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं दे सकते, लेकिन ये नेपाल है। दैट इज द नेचर ऑफ द गेम, वी नीड टू अंडरस्टैंड। Professor Muni, anything you'd like to add before we close? Professor Bhardwaj, anything else, sir? इसी विषय पर एम्बेसडर साहब, ये जो विमेन का इश्यू है वो भी अटका हुआ है। वो जो नेपाली महिलाएं हैं वो ये कह रहे हैं कि आप डिस्क्रिमिनेट करते हैं, आप फादर बेस्ड सिटीजनशिप जो सवाल है, ये भी एक उनका एक तरह से मुद्दा है। तो the sense of discrimination इज इन वेरियस फॉर्म्स। हालांकि रिप्रेजेंटेशन वगैरह में उन्होंने 30% किया है, 30% प्रैक्टिकली तो हुआ नहीं है, लेकिन संविधान में इसका प्रोविजन रखा गया है। लेकिन दूसरे कई जगह में, जैसे सिटीजनशिप वाले मामले में उनकी महिलाओं की भी प्रॉब्लम है। एक और मैं भारद्वाज साहब से कहना चाहता हूँ, इन्होंने इनकी स्लाइड्स में मैंने देखा कि वो कह रहे हैं कि माओवादियों को चीन का बहुत समर्थन था, संरक्षण वहां मिलता था। मुझे इसकी एविडेंस मिलती नहीं है कि माओवादी जाके चीन में शेल्टर सीक कर रहे थे। वो सारे के सारे तो यहाँ हिंदुस्तान के प्रोविंसों में घूम रहे थे, इधर से उधर, हम लोग जानते हैं वहां से। तो वो एक, उन्होंने माओवाद का नाम जरूर लिया और क्रांति भी वहां से उस ढंग की उन्होंने शुरू की, जो हिंसक भी थी बहुत, लेकिन कहां तक वो मूवमेंट चीन से प्रभावित था ये मैं नहीं जानता हूं। अभी कुछ दिनों में हिसिला की एक किताब आने वाली है। हिसिला आप जानते हैं, बाबूराम की पत्नी है और उसने सारे मूवमेंट में एक्टिवली पार्टिसिपेट किया है। उससे भी आपको बहुत पता लगेगा कि चीन से कहीं कोई कॉन्टेक्ट मुझे दिखते नहीं है। दरअसल इसीलिए चीन ने राजा को मदद दिया, आर्म्स भी दिए कि माओवादियों को साफ करो, और चीन ने कहा कि ये कमबख्त हमारे चेयरमैन के नाम को बदनाम करते हैं, इनको रहने की कोई जरूरत नहीं है। तो मुझे लगा वो आपकी स्लाइड में ऐसा था, या तो मैंने गलत समझा है या फिर मेरा, आप देखें उसको। मेरे सोर्सेस, मेरे सोर्सेस ठीक नहीं होंगे सर, मेरे पार्ट पे गलती नहीं। माओ के नाम पे आईपीआर चाइना का है, प्रचंड का नहीं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आई वॉन्ट टू थैंक एवरी वन फॉर एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरली इंटरेस्टिंग एंड व्हाट शुड आई से, वेरी वेरी वेल आर्ग्यूड, समथिंग दैट वी लर्न अ लॉट फ्रॉम। डॉक्टर मीना, आपने किताब लिखी, आपका तो बहुत ही धन्यवाद, क्योंकि आप नहीं लिखते तो हम लोग नहीं इसमें इकट्ठे आते। बहुत धन्यवाद, वी लुक फॉरवर्ड टू द सीक्वल। नरेश, thank you very much for remaining interested in Nepal. Thank you very much for bringing us all together, those who believe and who think that they are somehow connected with Nepal. To you and to ICWA, a great and a big thank you. Professor Muni, big thank you to you. Professor Bhardwaj, you have to be the subject matter of the next discussion. Thank you so very much, and wish everybody all the very best. I hope the larger audience who have been watching have found themselves educated as I have. And I want to say a very, very big thank you. Good afternoon. Thank you very much to everyone. Thank you. Thank you. Thank you. On behalf of the Indian Council of World Affairs, we extend a deep gratitude to all the panelists, especially for sharing their thoughts on the subject. And also thanks to the participants who participated online. The ICWA team conducted this webinar under the guidance provided by Ambassador Dr. T.C.A. Raghavan, Director General, Sri Somen Bagchi, the Deputy Director General, and Mrs. Nutan Kapoor Mahawar, the Joint Secretary. Thank you for your support. Here, I also would like to extend my gratitude to the ICWA research faculty, administrative staff for their cooperation in conducting this event. Thank you all. ठीक है नरेश, बाय। थैंक यू, बाय।